नेचर योगा और कुछ नहीं, केवल अपने शरीर और मन को 5 एलिमेंट से जोड़ने का एक काम। वैसे तो आप सभी जगह घूमते होंगे नेचर में, लेकिन योगा के साथ अपने मन, अपने शरीर और अपने सोल यानी कि अपनी आत्मा को एक साथ जोड़ने का कार्य नेचर योगा करता है। और वहां तक बढ़ने के लिए हर एक स्टेप आपका इंपॉर्टेंट है। और आज की जो हमारी यात्रा है बस इसी के लिए है, प्रकृति के साथ मिल जाने के लिए, इन 5 एलिमेंट्स को महसूस करने के लिए। और आपके प्यार के लिए जरूरी है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और वीडियो को लाइक भी कर लें। और थोड़ी बहुत रुकावटें तो आएंगी ही, लेकिन उनसे घबराना नहीं। और जैसे ही आप प्रकृति के करीब पहुंचते हैं, आपका मन प्रसन्न होने लगता है, आनंदित होने लगता है।
तो अब समय है ध्यान का। सबसे पहले चारों तरफ नजर घुमाते हुए अपने आसपास की चीजों को ऑब्जर्व करना, आंखें खोलकर। और अब धीरे से आंखें बंद, ऑब्जर्व करना हर एक साउंड को जो आपके कानों में पड़ रही है। नेचर में प्राकृतिक रूप से जो साउंड्स आपके कानों में पड़ रहे हैं, उन सब का ध्यान ऑब्जर्व करते हुए ईच एंड एवरी साउंड, जितनी भी आवाजें आपके कानों में हैं, उन सबको फील करना, उन सबको ऑब्जर्व करना। और अब श्वास का ध्यान, जो ब्रीद आप ले रहे हैं उसको ऑब्जर्व करिए। लगातार ब्रीदिंग का ध्यान, ब्रीथ को ऑब्जर्व करते हुए दोनों हाथों से दोनों हथेलियों को आपस में रगड़िए और आंखों की पलकों पे लगा लीजिए। पामिंग को फील करना है। आंखों को बंद करके दोनों हथेलियां आंखों की पलकों पे लगी हुई, लगातार बंद आंखों से अपनी पलकों को देखने का कोशिश। शांति के अनुभव के साथ अब आप बिल्कुल शांत हो गए हैं। मन में प्रसन्नता का भाव, हैप्पीनेस की फीलिंग, बिल्कुल शांत। हरिओम तत्सत, हरिओम तत्सत, हरिओम तत्सत। और अब समय आ गया है कुछ हेल्दी खाने का। बहुत सारी चीजें आपकी आंखों के सामने हैं और ये सबसे पहले आ गया आपका हेल्दी ढोकला, जिसमें कि ग्रेन मिक्स है। और ये देखिए अब आपके सामने है रोस्टेड चने, हेल्दी चीला और हेल्दी नूडल्स। जी हाँ, अब आप बोलेंगे नूडल्स भी हेल्दी होते हैं क्या? तो जी हाँ, ये सूजी से मिलके बने हुए हैं नूडल्स। ये है पराठा और आलू की सब्जी, और एक चीज और है हमारे पास, और ये रही एक चीज और कुछ खास है जो कि आपकी हेल्थ के लिए काफी अच्छी है, और ये है हमारी हेल्दी खिचड़ी। तो प्रकृति के साथ मिलके देखिए चेहरे कितने खिले हुए हैं, हैप्पीनेस की फीलिंग, और यही प्रकृति का आनंद है। इन 5 एलिमेंट्स के साथ जब आप मिलते हैं तो आपका मन और शरीर दोनों खिल उठते हैं।